أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی اسی اللہ کے لیے لائق ہے اسی کے لیے زیبا ہے جس نے ہم سب کو اس کی کتاب مقدس کی تفسیر کرنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کار خیر میں اخلاص عطا فرمائے اور اس کو ذخیر آخرت بنائے محترم معزز بزرگوں دوستوں یہ دوسرا پارہ ہے جس کا نام سیقول ہے سیقول پارے کا نام ہے سیقول کا اگر آپ اردو ترجمہ کریں گے تو اردو ترجمہ اس کا یہ ہوگا عن قریب کہیں گے عن قریب کہیں گے کون کہیں گے اور کیا کہیں گے میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تفصیل میں آپ کے سامنے بیان کروں گا سب سے پہلے حسب معمول اس پارے کے اندر کتنی آیتیں ہیں اور اس پارے کے اندر کیا مضامین پائے جاتے ہیں اس پر ہم ذرا بحث کرتے ہیں تھوڑی سی بات چیت ہم اس پر کرنے کی کوشش کرتے ہیں سب سے پہلے اس پارے کے اندر 111 آیتیں موجود ہیں اور ساری کی ساری آیتیں سورۃ البقرہ کی موجود ہیں سورۃ البقرہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ مدنی سورۃ ہے اس لیے احکامات سوالات اور بہت ساری چیزیں الحمدللہ اس پارے کے اندر پیش کی گئی ہیں محترم دوستوں اور بزرگوں پارے کا آغاز جس چیز سے ہو رہا ہے یا جس عنوان سے ہو رہا ہے وہ عنوان ہے تحویل قبلہ سب سے پہلے تحویل قبلہ سے پارے کا آغاز ہو رہا ہے قبلہ جو بدلا گیا کتنے مہینوں کے بعد بدلا گیا قبلہ بدلنے کی علت کیا ہے اس کی حکمت کیا ہے اسے کیوں بدلا گیا اس کا سبب کیا ہے سب سے پہلے اس عنوان کو بتایا گیا ہے اسی عنوان کے ضمن کے اندر امت محمدیہ کی ذمہ داری بھی یاد دلائی گئی ہے کہ امت محمدیہ کی ذمہ داری کیا ہے قبلے کو پیش کر کے امت محمدیہ کو اس کے ساتھ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا یہ دونوں یہ پہلا مضمون ہے اس پارے کا پہلی بات ہے جو ہمیں بتائی گئی ہے اس پارے کے اندر پھر اس کے بعد آیت نمبر 150 پر 2 کے اندر یہ واضح کیا گیا ہے فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ اللہ کے ذکر کی اہمیت کیا ہے تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ تم میرا شکریہ ادا کرو اور میرے ساتھ تم ناشکری نہ کرو یہ مضمون کو بتایا گیا ہے پھر اس کے بعد آیت نمبر 150 پر 5 کے اندر سبحان اللہ یہ واضح کیا گیا ہے کہ زندگی بذات خود ایک آزمائش ہے الحمدللہ زندگی بذات خود ایک آزمائش ہے اوپر سے اگر ہم اس کو لے لیں آیت نمبر 150 پر 2 سے اگر ہم اس کو لے لیں تو یہ بتایا گیا ہے کہ اس آزمائش کے وقت میں انسان کو دو چیزیں بڑی اہم ہیں جس سے آدمی اللہ کی مدد حاصل کر سکتا ہے یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین اے ایمان والوں مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے سے مدد حاصل کرو نماز کے ذریعے سے بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے یہ آیت نمبر 150 پر 3 میں الحمدللہ اس کا ذکر کیا گیا ہے پھر اس کے بعد وہ بات چلتی ہے کس طریقے کی آزمائشیں آتی ہیں کیسی کیسی آزمائشیں آتی ہیں اور جو اللہ کے راستے میں شہید ہوتے ہیں کیا ہم ان کو مردہ کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے ہیں الحمدللہ یہ مضمون بڑے اچھے انداز میں ان آیتوں کے اندر پیش کیا گیا ہے پھر اس کے بعد مقام آتا ہے
वो आयत का 180 पर 3, 180 पर 3 और 180 पर 5, 80 पर 5, 183 और 185, ये जो आयतें हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अंदर रोजों के अहकामात बयान किए गए हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून अय्यामन मअदूदात। ए ईमान वालों, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम्हारे ऊपर रोजा फर्ज किया गया है। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसे तुमसे पहले लोगों पर रोजे फर्ज किए गए थे। लअल्लकुम तत्तकून, और मकसद रोजों की फर्जियत का यह है कि तुम मुत्तकी हो जाओ, तुम अहले तकवा हो जाओ, तुम्हारे अंदर अल्लाह का तकवा आ जाए। ये आयतें सुबहान अल्लाह 180 पर 3, 183 और 184 और 185 अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ साथ बहुत सारे अहकामात इन आयतों में पेश किए गए हैं। और एक बड़ा हुक्म है 186 के अंदर, 180 पर 6वें नंबर की आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान के रोजों के बाद दुआ को जिक्र करके अल्लाह ने यह इशारा दिया है इस आयत के अंदर कि दुआ का ताल्लुक रमजान के महीने से बड़ा गहरा है। वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीम उजीबु दावत अद्दाई इदा दान फलिस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। सुभान अल्लाह। फिर उसके बाद दो जगह पर आज एक आयत गुजरी है, वल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, और एक जगह पर वल फितनतु अकबरु मिनल क़त्ल, फितना ये कत्ल से ज्यादा संगीन है। एक जगह पर और एक जगह पर फितना जो है ये कत्ल से बड़ा गुन, कत्ल से बड़ा है। ये दो चीजें फितने के ताल्लुक से आज 190 पर 1 नंबर की आयत में बताया गया है। फिर उसी तरीके से 190 पर 7 से लेकर 203 नंबर की आयत तक हज, उसके महीने, हज में क्या इंसान को तोशा लेकर जाना चाहिए, हज के जो अहकामात हैं माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में दुआओं के साथ हज का तरीका बयान किया गया है। फिर आयत नंबर 214 के अंदर यह बताया गया है कि हुसूल जन्नत आसान नहीं है। अल्लाहू अकबर, हुसूल जन्नत आसान नहीं है, जन्नत का हासिल करना आसान नहीं है। इन लफ्जों के साथ अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ। अल्फाज कुछ इस तरीके से हैं, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना, तुम क्या समझ बैठे हो, तुम क्या समझ बैठे हो कि तुम जन्नत में ऐसे ही दाखिल हो जाओगे। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना, क्या गुमान कर बैठे हो कि जन्नत में चले जाओगे। وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ, हालांकि अब तक तुम पर वो हालात नहीं आए जो तुमसे अगले लोगों पर आए थे। सुबहान अल्लाह, क्या हालात हैं, उन्हें बीमारियां और मुसीबतें पहुंची और वो यहां तक झिंझोड़े गए कि रसूल और उनके साथ अहले ईमान कहने लगे अल्लाह की मदद कब आएगी। सुन रखो, अल्लाह की मदद करीब है, अल्लाह की मदद जरूर आएगी। सुबहान अल्लाह। ये आयत नंबर 214 है और इसके अंदर बताया गया है कि आदमी के लिए हुसूल जन्नत आसान नहीं है, अहले ईमान के लिए दुनिया आजमाइश की जगह है। इस आयत में अल्हम्दुलिल्लाह इसे वाजह किया गया है। फिर आयत नंबर 215 के अंदर बड़ा अच्छा लफ्ज है कि माल खर्च करने के अव्वलीन मसारिफ कौन है। समझ रहे हैं, माल खर्च करने के अव्वलीन मसारिफ कौन है, यानी और अच्छे अंदाज में अगर मैं इसे कहूं तो हमारी, हमारे माली ताउन के सबसे ज्यादा मुस्तहिक लोग इस दुनिया में कौन है, हमारे माली ताउन के सबसे ज्यादा मुस्तहिक लोग इस दुनिया में कौन है। आयत नंबर 215 सूरह बकरा के अंदर पारा नंबर 2 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इसे वाज़ह किया है। सबसे ज्यादा मुस्तहिक लोग कौन है जिन्हें हम, हमारी मदद की जरूरत है, हमें, हमें मदद करना चाहिए, अल्लाह ने हुक्म किन के बारे में दिया है। आयत इस तरीके से है, यसअलूनका मादा युनफिकून, वो सवाल करते हैं आपसे आकर कि क्या खर्च करें, आप उन्हें बता दीजिए। मा अनफक्त कुल मा अनफक्तुम मिन खैर, जो भी तुम खर्च करोगे खैर के साथ, सुबहान अल्लाह, नेकी के साथ, जो भी भलाई के साथ तुम खर्च करोगे, उसके सबसे पहले मुस्तहिक लिल वालिदैन, माँ बाप हैं, वल अक्रबीन उसके बाद रिश्तेदार हैं, वल यतामा उसके बाद यतीम लोग हैं, वल मसाकीन उसके बाद मिस्कीन लोग हैं, वबनी सबील उसके बाद बेराह बेमददगार, ऐसे लोग जो मुसाफिर हैं, सफर की हालत में हैं, कोई उनका पुरसान हाल नहीं है, वो हमारी मदद के सबसे ज्यादा मुस्तहिक हैं। फिर अल्लाह ने कहा वमा तफअलू मिन खैरिन फइन्नल्लाह बिही अलीम, जो भी तुम खर्च करोगे, माँ बाप को दोगे, रिश्तेदारों को दोगे, यतीम को दोगे, मिस्किनों को दोगे, इब्न सबील मुसाफिरों को दोगे, कोई जानता नहीं जानता है, अल्लाह तबारक व ताला को उसका इल्म है, अल्लाह जानता है तुम कैसे दे रहे हो। 215 नंबर की आयत है। अल्लाह ने अगर मौका दिया तो इसकी थोड़ी तफसीर मैं थोड़ी देर के बाद आप भाइयों के सामने इंशाल्लाह बयान करूंगा। और एक बड़ा अच्छा एक उसूल बताया गया है
216 नंबर की आयत में, पारा नंबर दो में 216 नंबर की आयत में एक बड़ा अच्छा उसूल यह है, वअसा अन तकरहु शैअन वहुवा खैरुल लकुम वअसा अन तुहिब्बु शैअन वहुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु वअंतुम ला तअलमून। कितनी बड़ी और कितनी अच्छी बात है, मुमकिन है तुम किसी चीज को बुरी जानो, वो दरअसल वही तुम्हारे लिए भली हो, और यह भी मुमकिन है कि तुम किसी चीज को अच्छी समझो हालांकि वो तुम्हारे लिए अच्छी ना हो, तुम्हारे लिए बुरी हो। क्यों? हकीकी इल्म अल्लाह ही को है, तुम महज बेखबर हो। कितनी अच्छी बात है, बहुत सारी चीजों को हम हमारे लिए बुरा समझते हैं हालांकि वो हमारे लिए अच्छी होती हैं, और बहुत सारी चीजों को हम हमारे लिए बहुत अच्छा समझते हैं, अच्छा नहीं बहुत अच्छा समझते हैं, हालांकि वो हमारे लिए अच्छा नहीं है, हमारे लिए अच्छा नहीं है। जो कुछ हम चाहते हैं वो हमें मिल जाए, इसमें हमारे लिए भलाई नहीं है। जो हमें चाहिए वो अल्लाह जानता है, वो अगर मिल जाए तो वो हमारे लिए भलाई है। मेरे भाई, कुरान मजीद में इतना बेहतरीन उसूल है ये, अल्लाह ने जो आयत नंबर 216 में बयान किया है सूरह बकरा के अंदर, मैं इंशाअल्लाह थोड़ी तफसीर कुछ देर के बाद इस ताल्लुक से इंशाअल्लाह मैं करूंगा। निकाह के लिए कौन सा लड़का होना चाहिए, निकाह के लिए लड़की कैसी होनी चाहिए, निकाह के लिए लड़का कैसा होना चाहिए, 100 आयत नंबर 220 पर एक ये जो आयत करीमा है, लड़के का इंतखाब कैसे करें, लड़की का इंतखाब कैसे करें, सुबहान अल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बयान किया है। तलाक के अहकाम 220 पर 8वें नंबर से शुरू होते हैं, इला के अहकाम हैं, तलाक के अहकाम हैं, इद्दत के अहकाम हैं, खुला के अहकाम हैं, दूध पिलाने की इद्दत के अहकाम हैं, मुतवफ़ा अनहा ज़ौजहा, शौहर अगर किसी का मर जाए वो औरत को कितने महीने या कितने दिन उसे इद्दत गुजारनी है, वो अहकामात मौजूद हैं। एक औरत ने तलाक ले लिया है, जुदाई हो गई है, फिर दोबारा उसी शौहर से अगर वो औरत शादी करना चाहती है तो उसके अहकामात, सुबहान अल्लाह, ये सूरत ये पारा अहकामात से भरा हुआ पारा है। फिर उसी तरीके से आदमी कितनी भी कोशिश कर ले मौत से बचने के लिए, वो बच नहीं सकता है, वो बच नहीं सकता है। अल्लाह तबारक व ताला अगर उसे मारना चाहे तो अल्लाह तबारक व ताला उसे मार के रहेगा। आज एक मिसाल के जरिए से अल्लाह तबारक व ताला ने इस चीज को बयान किया है, और वो आयत करीमा इस तरीके से है, सुबहान अल्लाह, अलम तरा इलल लदीना खरजू मिन दियारहिम वहुम उलूफुन हजर अल मौत वहुम उलूफुन हजर अल मौत फकाल लहुम अल्लाह मूतु ثم احياهم ان الله لذو فضل على الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون। आयत नंबर 240 पर 3 है, कितनी बेहतरीन बात है, क्या तुमने उन्हें नहीं देखा जो हजारों की तादाद में थे और मौत के डर के मारे अपने घरों से निकल खड़े हुए थे, अल्लाह ताला ने उन्हें फरमाया मर जाओ, फिर अल्लाह ने उन्हें जिंदा कर दिया। बेशक अल्लाह तबारक व बेशक अल्लाह ताला लोगों पर बड़ा फजल वाला है, लेकिन अक्सर लोग नाशुक्र हैं। जैसे मैंने कहा आयत नंबर 240 पर 3 इस आयत का नंबर है, किन के बारे में है, ये कौन लोग हैं, इंशाअल्लाह तबारक व ताला मुख्तसर सी तफसीर इसकी मैं इंशाअल्लाह अभी थोड़ी देर बाद करूंगा। आखिर में जालूत तालूत और जालूत के तस्किरे के साथ साथ दाऊद अलैहिस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मौजूद हैं, इस पारे का इख्तिताम होता है। ये कुछ बरसबील तस्किरा सरसरी तौर पर मैंने उन मजामीन का तस्किरा किया है जो मजामीन पारा नंबर 2 में 111 आयतों में अल्लाह पाक ने पेश किए हैं। चलिए मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, अब इंशाअल्लाह तबारक व ताला हम लोग थोड़ी कदर तफसील मुख्तसर जो खुलासा असल हमारा जो मौजू है उस पर इंशाअल्लाह तबारक व ताला हम आते हैं और बात करते हैं। सबसे पहले मौजू से इंशाअल्लाह हम अपनी बात का आगाज करते हैं और वह मौजू है तहवील क़िबला। पहली बात जिससे आज का आगाज हुआ है वो तहवील क़िबला है। मैं आयत पढ़ता हूं और तर्जमा करता हूं आयत का, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह तबारक व ताला तहवील क़िबला के ताल्लुक से जो बातें अहले इल्म ने बयान की हैं वो आपके सामने मैं इंशाअल्लाह कहूंगा। सयकूल उस्सुफहाउ मिनन्नस मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा क़ुल लिल्लाहिल मशरिक वल मग़रिब यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। मैंने कुछ देर पहले आपसे कहा था सयकूल पारा नंबर 2 का नाम है और तर्जमा इसका यह है अन करीब कहेंगे, कौन कहेंगे, बेवकूफ कहेंगे। अल्लाह क्या कहता है, अन करीब लोगों में से जो बेवकूफ लोग हैं वो कहेंगे, क्या कहेंगे, मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा, किस चीज ने इनको उस क़िबले से फेर दिया जिस पर ये थे। आप कह दीजिए, उनको जवाब दीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, अल्लाह के लिए मशरिक भी है, अल्लाह के लिए मगरिब भी है, यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम, अल्लाह ताला जिसको चाहता है सिरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत देता है। ये पारा नंबर 2 की पहली आयत करीमा है। नाम भी मैंने बताया है
किन लोगों ने ये कहा मैंने बताया है। अब चलिए जरा इसकी तफसीर में इंशाल्लाह ताला हम आते हैं। हिजरत अल्लाह नबी एक सबसे पहले बात यहां से शुरू करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में रहे, आप नमाज कहां पढ़ते थे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो मेराज में नमाज वाजिब हो गई थी, फर्द हो गई थी जब तक आप मक्के में थे। फकान अभी मक्का युसल्ली बैन रुकनैन। अल्लामा इब्ने कतीर रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में रहे, दो रुकन के बीच में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों रुकन के बीच में आप नमाज पढ़ा करते थे। समझ रहे हैं? एक तरफ हजर अस्वद का रुकन है और दूसरी तरफ सुबहान अल्लाह रुकन यमानी है, रुकन यमानी है। आप दो रुकन के बीच में, दोनों रुकन के बीच में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा करते थे। और जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आ गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 16 महीने तक या 17 महीने तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख करके आपने नमाज पढ़ी। मगर आपकी ये ख्वाहिश थी कि अल्लाह तबारक व तआला खाने काबा की तरफ अल्लाह तआला किबले को फेर दे, मगर आप बराबर नमाज पढ़ते रहे, आपके दिल में यह ख्वाहिश रही। कुरानी मजीद उस ख्वाहिश का जिक्र इस अंदाज में करता है, सुबहान अल्लाह, कद नरा तकल्लुब वजही का फिस समा, हम देख रहे हैं तुम्हारा बार बार चेहरे को आसमान की तरफ उठाना, बार बार आसमान की तरफ उठा रहे हैं कि अल्लाह की तरफ से वही आए और अल्लाह तबारक व ताला इस हुक्म को नाजिल फरमाए कि बैतुल मुकद्दस से हम अपना रुख फेर करके खाने काबा की तरफ हम अपना रुख कर ले। सुबहान अल्लाह, 16 महीने या 17 महीने के बाद अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म आया और अल्लाह तबारक व ताला ने ये आयत उतारी, फवल्ली वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, आप अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ कर लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पहली नमाज असर की नमाज थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ कर लिया। 16 महीने या 17 महीने के बाद यह हुक्म आता है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ, खाने काबा की तरफ कर लेते हैं। उस वक्त जब अल्लाह के नबी ने यह किया तो उस वक्त में अहले निफाक, जिनके अंदर निफाक मौजूद था, मुनाफिकीन ने और यहूदियों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एतराज करना शुरू किया, मुसलमानों पे एतराज करना शुरू किया, ये कैसे लोग हैं, कभी इधर नमाज पढ़ते हैं कभी उधर नमाज पढ़ते हैं। तो इस एतराज का जवाब अल्लाह तबारक व तआला ने पारा नंबर 2 की पहली आयत में इस अंदाज में दिया है, सयकुलुस सुफहा, ये बेवकूफ कह रहे हैं। कैसा जवाब है अल्लाह का, लोगों में से बेवकूफ लोग कहते हैं कि किस चीज ने इनको किबले से फेर दिया है। अल्लाह ने कितने सख्त अंदाज में इन्हें जवाब दिया है। इसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाही अलैह ने अपनी सही बुखारी के अंदर इस पूरे वाकिये को अल्हम्दुलिल्लाह 4480 पर 6 नंबर की हदीस में कुछ इस अंदाज में बयान किया है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह कहते हैं, सुबहान अल्लाह, बरा इब्न आज़िब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है, अनिल बरा इब्न आज़िब रज़ियल्लाहु अन्हु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्ला इला बैतुल मुकद्दस 16 शहरन औ 17 शहरन। ये हदीस है। इस आयत की शरह में इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस हदीस को पेश किया है। इमाम बुखारी कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुकद्दस की तरफ आपने 16 महीने या 17 महीने आपने रुख करके नमाज पढ़ा। वकान युजिबुहु अन तकुना क़िबलतुहु क़िबलल बैत, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ख्वाहिश थी, आपको बड़ा पसंद था कि आपका किबला बैतुल्लाह की तरफ हो जाए। वह अन्नहु सल्ला अव्वला सलातिन सल्लाहा सलातल असर, और आपने पहली नमाज जो पढ़ी बैतुल्लाह की तरफ, खाने काबा की तरफ, वो असर की नमाज थी। वह सल्ला माहु कौमुन, और आपके साथ सहाबा ने भी नमाज पढ़ी। फखरज रजुल मिम्मन काना सल्ला माहु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सहाबी ने नमाज पढ़ी, वहां से निकले। फमर्रा अला अहलिल मस्जिद वहुम राकिउन, एक मस्जिद पर से उनका गुजर हुआ। बास कहते हैं ये मस्जिद कुबा थी और बास कहते हैं ये मस्जिद क़िबलतैन थी। एक मस्जिद से उनका गुजर हुआ और वो लोग रुकू की हालत में थे, वो लोग रुकू की हालत। फकाल, वो सहाबी ने कहा, अशहदु बिल्ला, मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं, मैं अल्लाह को गवाह बनाकर, लकद सल्लैतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या उशहिदु बिल्लाह, मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूं कि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी है। क़िबला मक्का, मक्के की तरफ रुख करके मैंने नमाज पढ़ी है। अल्लाह अकबर। सहाबा इकराम, यह हदीस जो मैं कह रहा हूं बुखारी में भी है और मुस्लिम के अंदर भी है। अल्लामा इब्ने कतीर रहमतुल्लाहि अलैह ने इस आयत की शरह में इस हदीस को पेश किया है। सही मुस्लिम का नंबर 520 पर 5 है और सही बुखारी का नंबर 4486 सही बुखारी का नंबर है। सहाबा की इताअत देखिए, सहाबा की फरमाबरदारी देखिए, सुबहान अल्लाह, हालत रुकू में है। मैं अरबी में लफ्ज पढ़ता हूं, फदारू कमा हम क़िबल अल बैत, फदारू
कमा हुम क़िबल अल बैत, इसी वजह से वो सुरख रू हुए, यही वजह थी उनकी कामयाबी की। मेरे भाई उन्होंने ये नहीं सोचा इस नमाज को हम कंप्लीट कर लेते हैं, इस नमाज को हम मुकम्मल कर लेते हैं, फिर इसके बाद वाली नमाज को हम क़िबले की तरफ रुख करके, खाने काबा की तरफ रुख करके पढ़ लेते हैं। नहीं मेरे भाई, जिस वक्त, जिस लहजा, जिस लम्हा, जिस हाल में, अल्लाहु अकबर, जिस हाल में यह हुक्म आ रहा है, फजारू कमा हुम क़िबल अल बैत, जिस हाल में वो थे वो घूम गए खाने काबा की तरफ, बैतुल्लाह की तरफ। वह कैन लदी, ये है इताअत सहाबा इकराम की और ये वजह है उनकी कामयाबी की। और हमारी आज की नाकामी की बुनियादी वजह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम की नफरमानी, नफरमानी। वह कैन लदी मत अल क़िबला, अब एक सवाल ये पैदा हुआ, इमाम बुखारी ने इस हदीस को बयान किया, जो लोग इससे पहले 16 महीने 17 महीने उस क़िबले की तरफ, बैतुल मुकद्दस की तरफ जिन्होंने रुख करके नमाज पढ़ी थी, अब उनकी नमाजों का क्या होगा, इतने महीनों की नमाज क्या होगी। कहते हैं अरबी मौका الذي مات على القبلة قبل ان تحول قبل البيت رجالا قتلوا لم ندري ما نقول فيهم, क्या कह सकते हैं, सहाबा इकराम परेशान हो गए। अल्लाहू अकबर, अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा की परेशानी को समझा और अल्लाह ने यह आयत उतारी कुरान मजीद की, فانزل الله عز وجل وما كان الله ليضيع ايمانكم وما كان الله ليضيع ايمانكم, अल्लाह ने यह आयत उतारी, कहा अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी नमाजों को जाया नहीं करेगा, इससे पहले जो नमाजें तुमने 16 महीने या 17 महीने पढ़ी हैं, अल्लाह तबारक व तआला वो नमाजों को जाया नहीं करेगा, इसलिए कि ये हुक्म के नाजिल होने से पहले की हैं, इसलिए अल्लाह ताला उन्हें जाया नहीं करेगा। क्या ताल्लुक है, तड़प अल्लाह सहाबा की देख रहा है, कितनी आयतें कुरान मजीद में हैं सहाबा को मालूम नहीं हो रहा है, अल्लाह आसमान से जवाब दे रहा है, कितनी जगह पर ऐसा हुआ है मेरे भाई। ये क़िबले का हुक्म है जो हमें दिया गया है, यह क़िबले के बारे में पहली आयत करीमा है सुबहान अल्लाह, जो क़िबले के ताल्लुक से बताई गई है। यहां एक पॉइंट की बात है, तहवील क़िबला जब हुआ, यहूदियों को और अहले निफाक जो मुनाफिकीन हजरात हैं उनको जो तशवीश होने लगी, ये तशवीश होने लगी उन लोगों को कि क्यों हमारे ये क़िबला तब्दील हो रहा है, तो यह जवाब दिया गया है सुबहान अल्लाह। क़िबले की तब्दीली से क्या चीज मुराद है, मैं तुम्हारे सामने पढ़ता हूं सुबहान अल्लाह। वलम्मा वक़ा हादा हसल लबाद الناس من اهل النفاق والريب والكفر من اليهود ارتياب وزيغ عن الهدى, जी हां, अल्लामा इब्ने कसीर ने इसको पेश किया, जब ये वाकया पेश आया 16 महीने इधर नमाज पढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद क़िबले की तरफ अल्लाह के नबी रुख कर लेते हैं, अब इनको जरा अंदर से परेशानी शुरू हो गई और ये लोग कहने लगे, क्या कहने लगे, मालिहा उला तारतन यस्तक़बिलून कदा व तारतन यस्तक़बिलून कदा, ये कैसे लोग हैं, कभी इधर क़िबले की तरफ, कभी इधर क़िबला करते हैं, कभी इधर क़िबला करते हैं। अल्लाह ने उनको जवाब दिया, फ़अंज़लल्लाहु जवाबहु फ़ी क़ौलिही, अल्लाह ने यह जवाब दिया उन लोगों को, कुल लिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, मशरिक़ भी अल्लाह का है, मग़रिब भी अल्लाह का है, जी जवाब कैसा है, मशरिक़ भी अल्लाह का है और मग़रिब भी अल्लाह का है, ऐ अश्शअनु कुल्लुहु फिम्तिसाली अवामिरिल्लाह, यहां यह नहीं देखना है कि इधर कितने महीने और उधर कितने महीने, मसला यह है अल्लाह के हुक्म की इत्तिबा कौन कर रहा है, असल मसला यह है इत्तिबा कौन कर रहा है, 16 महीने यहां कहा गया तो यहां करे, फिर उसके बाद जिधर अल्लाह ने हैसुमा वज्जहना तवज्जहना, जिधर अल्लाह ने हमें रुख करने के लिए कहा हम अपना रुख करेंगे, फत्तातु फिम्तिसाली अम्री ही वलो वज्जहना, यह लफ्ज बड़ा अहम है जिसे अल्लामा इब्ने कसीर ने पेश किया है, वलो वज्जहना फी कुल यौमिन मर्रात इला जिहातिन मुतअद्दिदा, अगर अल्लाह तबारक व तआला एक दिन, हर दिन अलग अलग जगह पर नमाजें पढ़ने का, रुख करने का अल्लाह अगर हमें हुक्म दे, फनाहनु अबीदुहु, हम अल्लाह के बंदे हैं, वफी तसरीफ़ी व खुद्दामुहु, हम अल्लाह तबारक व तआला के खिदमत करने वाले हैं, हम खुद्दाम हैं उसके, सुबहान अल्लाह, जहां अल्लाह तबारक व तआला, जहां अल्लाह तबारक व तआला हमें हुक्म देगा उस तरफ हम अपना रुख कर लेंगे, सुबहान अल्लाह, हम उसके खुद्दाम हैं, हम उसके खुद्दाम हैं, हम उसके खादिम हैं, सुबहान अल्लाह, जिधर अल्लाह तबारक व तआला हुक्म देगा उधर हम अपना रुख कर लेंगे। ये चीज तहवील क़िबला से निकल कर आती है, तहवील क़िबला से जो सबक हमें मिलता है मेरे भाई, ये सबक हमें मिलता है सुबहान अल्लाह। तहवील क़िबला में एक और चीज अल्हम्दुलिल्लाह बताई गई है और वो इसके बाद वाली आयत करीमा है, जैसे मैंने पहले कहा, मैंने पहले तुम्हारे सामने कहा है तहवील क़िबले को पेश करके उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी इस उम्मत का जिक्र किया है, उम्मत मुहम्मदिया का जिक्र इन लफ्जों में किया है, व कदालिक जअलनाकुम उम्मतन वसता लितकूनू शुहदाअ अलन्नास व यकूनर रसूलु अलैकुम शहीदा, सुबहान अल्लाह,
और हमने इसी तरह तुम्हें आदिल उम्मत बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर गवाह हो जाएं। कितनी बड़ी बात है। तहवील क़िबले के ज़िमन में उम्मत को उसकी जिम्मेदारी याद दिलाई जा रही है, उम्मत मुसलिमा को उसकी जिम्मेदारी याद दिलाई जा रही है। और जिम्मेदारी क्या याद दिलाई जा रही है? जिस तरह तुम्हें सबसे बेहतर क़िबला अता किया गया है, मुसलमानों हमसे कहा जा रहा है, अहले ईमान हमसे कहा जा रहा है, जिस तरह तुम्हें सबसे बेहतरीन क़िबला अता किया गया है उसी तरह तुम्हें सबसे अफजल उम्मत बनाया गया है। क्या बात है। जैसे क़िबले की मरकजियत हासिल है सारी दुनिया में, उन क़िबले को रखकर सामने हमें मिसाल के तौर पर दी, जैसे क़िबले को सबसे अफजल बनाया गया है उसी तरह तुम्हें सारी उम्मतों में सबसे अफजल उम्मत बनाया गया है। और इसका एक हक भी है, इसका एक हक भी है। और हक क्या है और मकसद इसका यह है कि तुम लोगों पर गवाही दो और तुम पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दें। समझने की बात है। अल्लाह ने हमें कितना बड़ा मकाम दिया है, उम्मत वसत अल्लाह ने हमें कहा है। और कैसी मिसाल कुरान मजीद ने पारा नंबर 2 में उम्मत मोहम्मदिया की पेश की है, क़िबले की आयत के बाद उम्मत मोहम्मदिया को पेश करके दोनों में जो तशबीह दी गई है वो कितनी बेहतरीन मिसाल है मेरे भाइयों, कितनी बेहतरीन मिसाल है। इसको सुबहान अल्लाह एक हदीस में इस तरीके से पेश किया गया है, बुखारी में, सही इब्ने हिब्बान में और सुन्ने तिर्मिजी में, ये तीनों किताबों के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये हदीस मौजूद है। ये उम्मत कितनी बड़ी है और ये उम्मत इसकी क्या बड़ी, कितनी बड़ी जिम्मेदारी बनती है इसके अंदर बयान किया गया है। हदीस के रावी अबू सईद खुदरी हैं। قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अबू सईद कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, युदा नूह यौम अल कियामा, नूह अलैहिस्सलाम को रोज़े क़ियामत पुकारा जाएगा, बुलाया जाएगा। फयुकालु लहु, हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कहा जाएगा, हल बल्लगुता, क्या भाई आपको जो अल्लाह ने हुक्म दिया था आपने तबलीग कर दी, आपने पहुंचा दिया, दावत का काम कर दिया। फयकूलु नअम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम कहेंगे हाँ मैंने हक अदा कर दिया, मैंने दावत हक तबलीग अदा कर दी। फयदुआ कौमुहु, हजरत नूह की कौम को पुकारा जाएगा। फयुकालु लहुम, उनसे यह सवाल किया जाएगा, हल बल्लगकुम, नूह कहते हैं कि उन्होंने तबलीग कर दी, नूह कहते हैं कि उन्होंने दावत तुम तक पेश कर दी, क्या नूह ने तुम तक दावत पेश की, सवाल होगा, क्या नूह ने तुम तक दावत पेश की। फयकूलुना मा अताना मिन नदीर, हजरत नूह की कौम यह जवाब देगी, कोई नबी नहीं आया हमारे पास, कोई डराने वाला नहीं आया। ओ मा अताना मिन अहद, कोई नहीं आया, मिन अहद, एक भी आदमी आके हमें नहीं बताया ये तौहीद है, ये रिसालत है और ये शिर्क किसी ने नहीं बताया। फयुकालु लिनूहिन, अल्लाह अकबर, रोज क़ियामत नूह अलैहिस्सलाम से कहा जाएगा, मैं यशहदु लका, नूह तुम कहते हो कि तुमने हक तबलीग कर दी, तुम कहते हो कि तुमने दावत उम्मत तक पेश कर दी और उम्मत कहती है कि तुमने नहीं पेश की, ये दोनों बातों में इख्तिलाफ हो रहा है, तुम्हारे लिए कोई गवाही देने वाला है आज इस रोज क़ियामत इस मैदान महशर के अंदर, कोई गवाही देने वाला है। सुबहान अल्लाह, मैं ये शहदु लक, तो हजरत नूह का जो जवाब सुनिए, नूह किसका नाम लेंगे। फयकूलु मुहम्मदुन व उम्मतहु, अल्लाहु अकबर, नूह की जबान से निकलेगा, आज मेरे इस काम के लिए मोहम्मद गवाही देंगे और मोहम्मद की उम्मत गवाही देगी। अल्लाहु अकबर, उम्मत मोहम्मदिया की ये शान कि वो नबी के लिए गवाही दे, नबी के लिए गवाही दे, हमारी ये शान है। अल्लाह ने हमें ये मकाम, ये मर्तबा, ये रुतबा अल्लाह ने हमें अता फरमाया है। कौल, उसके बाद कहा जाएगा कैसे गवाही देगी, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की ये आयत पढ़ी, वकदालिका जअलनाकुम उम्मतन वसत, वकदालिका जअलनाकुम फजालिका कौलुहु तबारक व तआला, वकदालिका जअलनाकुम उम्मतन वसत, और इसी तरीके से अल्लाह ने तुम्हें उम्मत वसत बनाया है, बेहतरीन आदिल उम्मत बनाया है ताकि तुम लोगों पर गवाही दो। ये उम्मत की ये शान है मेरे भाइयों, उम्मत की ये शान है, ये मकाम है उम्मत मोहम्मदिया का। सुबहान अल्लाह, कहीं उसे खाने काबा से तशबीह देकर बताया जा रहा है, कहीं वो नबियों के लिए गवाही देने वाली सुबहान अल्लाह उम्मत बन रही है। यहां पर सबील तस्किरा मुफस्सिरीन में, बड़े मुफस्सिरीन ने एक हदीस को पेश किया है, एक मुसलमान की गवाही कितनी बड़ी है,
एक मुसलमान की गवाही कितनी बड़ी है। सुभान अल्लाह। सही बुखारी हदीस नंबर 1360 पर 8 में यह हदीस बयान की गई है। मैं बताकर उम्मत वसत होने का हक क्या है, मैं ये तुम्हारे सामने बोलकर इंशाल्लाह बात आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूँ। इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह ने बयान किया है, और जैसे मैंने कहा इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह और इमाम बुखारी दोनों में यह हदीस मौजूद है। इमाम बुखारी शागिर्द हैं इमाम अहमद इब्न हम्बल रहिमहुल्लाह के, इसलिए पहले मैं इमाम अहमद इब्न हम्बल उस्ताद की हदीस बयान करता हूँ। अन अबिल अस्वद अन्नहु कौल, अबुल अस्वद कहते हैं अतैतुल मदीना, मैं मदीना मुनव्वरा आया, फवाफकतुहा वकद वका फीहा मर्द, जब मैं मदीने में अंदर आया मैं देख रहा हूँ चारों तरफ मदीने में बीमारी फैल गई है, चारों तरफ बीमारी है। फहम यमुतून मौतन दरिया, फहम यमुतून मौतन दरिया, बेदरेग लोग मर रहे हैं, बड़ी तादाद में लोग मर रहे हैं मदीना मुनव्वरा में। फहुम यमूतून मौतन दरिया, हालात वो जमाने में भी रहे हैं, हालात वो जमाने में भी रहे हैं, वबाएं वो जमाने में भी आई हैं, बीमारियां वो जमाने में भी आई हैं। सुभान अल्लाह। फजलस्तु इला उमर इब्न अल खत्ताब, अबुल अस्वद कहते हैं मैं उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास गया और मैं बैठ गया। फजलस्तु इला उमर इब्न अल खत्ताब फमरत बिही जनाजा, एक जनाजा गुजरा। सुभान अल्लाह। देखिए बहुत सारे लोग मर रहे हैं तो जनाजे गुजरते जाएंगे ना। फमर्रत बिही जनाजा, एक जनाजा गुजरा। फउथनी अला साहिबिहा खैरुन, लोगों ने उस जनाजे की अहले जनाजा की तारीफ की, कहा बड़ा नेक आदमी था, बड़ा सही आदमी था, बहुत सही आदमी था, तारीफ की। फकाल वजबत वजबत, उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा वाजिब हो गई, वाजिब हो गई। फकाल अबुल अस्वद, अबुल अस्वद ने सवाल किया मा वजबत या अमीर अल मुमिनीन, ऐ अमीरुल मोमिनीन क्या वाजिब हो गई। सुभान अल्लाह। फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने इससे पहले ये भी लफ्ज है हदीस का, इसको भी सुन लीजिए। हजरत अबुल अस्वद कहते हैं मर्रत, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कहा वजबत वजबत, थुम्मा मर्रा बी उखरा फौसनी अलैहा शर, इसके बाद वो लफ्ज है, सवाल है। फिर एक दूसरा जनाजा गुजरा, इसलिए कि बहुत लोग मर रहे हैं जनाजे पर जनाजा गुजर रहा है, एक और जनाजा गुजरा, लोगों ने उसके बारे में कहा बड़ा गलत आदमी था, बड़ा गलत आदमी था, सही आदमी नहीं था, मुसलमान कह रहे हैं, सिर्फ आपस में बात कर रहे हैं। फिर अमीर मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा वजबत, वाजिब हो गई। ये दो चीजों के बाद, दो जनाजों के बाद अबुल अस्वद सवाल कर रहे हैं मा वजबत या अमीर मोमिनीन, अमीर मोमिनीन क्या चीज वाजिब हो गई है। قال قلت كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, अब जवाब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अनु कैसे दे रहे हैं, मैंने वैसे ही कहा जैसे मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही कहा था। अयुमा मुस्लिमिन, अल्लाह के रसूल का ये लफ्ज है, जो भी मुसलमान शहीद लहू अरबातुम बिखैर, अगर चार मुसलमान उसके बारे में अच्छी गवाही दें, चार मुसलमान उसके बारे में अच्छी गवाही दें, अदखलहुल्लाहुल जन्नत, अल्लाह तबारक व ताला उसे जन्नत में दाखिल आता फरमाएगा। कॉल हजरत उमर कहते हैं हम सहाबा इकराम ने नबी से सवाल किया फकुलना वसलासा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर तीन मुसलमान किसी मुसलमान के बारे में गवाही दें तो क्या है। काला वसलासा, अल्लाह के रसूल ने कहा हां अगर तीन मुसलमान भी गवाही दे रहे हैं तो जन्नत उसके लिए वाजिब हो जाएगी। काला फकुलना व इसनान, हजरत उमर फिर कहते हैं हम जो बाजू बैठे हुए थे नबी के, हमने नबी से फिर सवाल किया दो अगर गवाही दे, दो मुसलमान अगर किसी मुसलमान मैयत के बारे में गवाही देते हैं, अच्छी गवाही देते हैं तो क्या होगा। काला व इसनान, अगर दो आदमी भी गवाही देते हैं तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी, अगर बुरी गवाही देते हैं तो जहन्नम वाजिब हो जाएगी। तुम लम नसअलहु अनिल वाहिद, हजरत उमर ने अबुल अस्वद से कहा एक के बारे में हमने सवाल नहीं किया, एक के बारे में हमने नहीं पूछा। हदीस कितनी बड़ी है, एक मुसलमान की गवाही किसी को जन्नत में दाखिले का जरिया बन सकती है, एक मुसलमान की गवाही किसी के दुखूले जहन्नम का जरिया बन सकती है। क्या हमारा मकाम है, कितना बड़ा मकाम अल्लाह पाक ने हमें अता किया है, गौर कीजिए। यहां पर एक नाम है जो है उम्मत वसत, इस नाम के बारे में एक दो बातें कहकर मैं बात इंशाल्लाह आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूं। उम्मत वसत, वसत का असल जो माना है वह है दरमियान, बीच, दरमियान माना है वसत का असल माना, मगर ये लफ्ज बेहतर और अफदल के माने में भी इस्तेमाल होता है, जिसे इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाहि अली कहते हैं आदलन व खियारन, इस माने में भी वसत का इस्तेमाल होता है, इसको अल्लामा इब्ने कथीर रहमतुल्लाहि अली ने भी पेश किया है। दरमियानी माना भी एक आता है, मैंने दूसरा जो माना है वो तो मैंने बयान कर दिया, यह अफजल उम्मत है, यह बेहतर उम्मत है, इतनी अफजल उम्मत है सुबहान अल्लाह सारी उम्मतों के अंदर कि यह नबियों के लिए गवाही देगी, माशाल्लाह बहुत बड़ी बात,
उसका एक माना है दरमियानी उम्मत है। यह उम्मत इफरात और तफरीत से खाली है, यह उम्मत गुलू से खाली है। एक तरफ यहूदी हैं जो बहुत ज्यादा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में खुलू का शिकार है, बहुत ज्यादा वो कहते हैं वलदुज़्ज़िना भी कहते हैं, औज़ बिल्ला, जिना का लड़का है। मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में आप अजीब अजीब बातें करते रहते हैं, जो भी जबान में आता है अलग अलग बातें। और एक तरफ ईसाई हैं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना बैठे हैं, ये वलदुज़्ज़िना कहते हैं और ये अल्लाह का बेटा बना बैठे हैं। इन्होंने नीचे गिरा दिया है और इन्होंने आसमान पर उड़ा गुलू कर दिया है, मगर हमें जो अल्लाह ने उम्मत वसत बनाया है, दरमियानी उम्मत, ना हमने अल्लाह का बेटा बनाया सुभान अल्लाह, ना हमने वलदुज़्ज़िना औज़ बिल्ला, हमारा ये अकीदा है वो नबी हैं, वो मुअज़्ज़ा हैं, उनकी खलकत आदम अलैहिस्सलाम की तरह है। हमने ये अकीदा रखा है वो अल्लाह के कलीमा हैं, वो अल्लाह की रूह हैं, हमारा ये अकीदा है वो उलुल अज़्म पैगंबरों में से एक पैगंबर हैं, हमारा ये अकीदा है लोगों ने, दुश्मनों ने उन्हें मारा नहीं, आसमान पर अल्लाह ने उन्हें उठा लिया है, हमारा ये अकीदा है सुभान अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम क़ियामत की बड़ी अलामतों में से एक अलामत हैं, हमारा ये अकीदा है। ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को मारने वाले हैं, हम ये अकीदा ईसा के बारे में रखते हैं। ना हम खुलू से काम लेते हैं ना हम गुलू से काम। यह उम्मत वसत है, यह दरमियानी उम्मत है। शान है ये इस उम्मत की कि इसमें ना सख्ती बरती जाएगी ना हद दर्जे नरमी है। इसके अहकामात भी माशाल्लाह इंसानियत को मलहूज रखते हुए, फितरत को मलहूज रखते हुए अल्लाह ने ये अहकामात दिए हैं। मेरे भाई, आज जब हम जब भी देखते हैं इस वक्त दुनिया में, जब हम नजारा करते हैं दुनिया का देखते हैं, बेसाख्ता तौर पर जबान से कलीमा निकल जाता है, शुक्रिया का कलीमा निकल जाता है। कुछ लोग कैसे कैसे लोग दुनिया में जी रहे हैं, कुछ लोग हैं जो शादी ही नहीं करते हैं, अल्लाहु अकबर, शादी ही नहीं करते, बिल्कुल रहबानियत की जिंदगी है। कोई फादर बन के जी रहा है, कोई नन बन के जी रही है, और कोई पता नहीं चाइना के अंदर अजीब अजीब तरीके से लोग जीते हैं बगैर शादी किए कि अपने बदन को तकलीफ देते हुए, अजीब अजीब लोग हैं जिंदगी। कुछ लोग हैं बदन पर कपड़ा ही नहीं पहनते, राख मल कर जी रहे हैं। कुछ लोग हैं अजीब हैं, बदन का कोई बाल काटते ही नहीं। कैसी कैसी तहजीबें दुनिया में मौजूद हैं, कैसे कैसे कल्चर दुनिया में मौजूद हैं। कोई अपने आप को इतना सख्त कर रहा है सुभान अल्लाह, शादी तक नहीं कर रहा है। और कोई ऐसा भी आदमी है जो हर चे आए दर घसीट, बाबर बाएश कोश के आलम दोबारा निस्त, कि जो भी आता घसीट ले, जो भी मिला खा ले, इतना आयश कर। हमारा जो दीन है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमें जो दिया गया है वो मुतदिल है। शादी भी करें इबादत भी करें, शादी भी करें इबादत भी करें, तिजारत भी करें इबादत भी करें, हमें जो दिया गया है एक बैलेंस दीन है। अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए मेरे भाइयों, अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए। इसे इतनी सख्ती ना बरती है इस दीन के अंदर कि हार जाएं, हार जाएं। ये वसत है, उम्मत वसत अल्लाह ने बनाया है, इसको ऐसे ही बाकी रखिए। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं, अल्लाह तबारक व तआला मुतशद्दिदीन जो बहुत ज्यादा सख्ती करते हैं दीन के अंदर, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हिदायत अता फरमाए, अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। ये कुछ पहली दो आयतों की मुख्तसर तफसीर है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए। आगे चलिए इस पारे के अंदर, जैसे मैंने सरसरी तौर पर आप भाइयों के सामने कुछ बातें बयान की हैं, एक और आयत करीमा है अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अंदर 140 पर आठवें नंबर की आयत है, वलिकुल्लिम विजहतुन हुवा मुवल्लीहा फस्तबिकुल खैरात अइनमा तकूनु याति बिकुमुल्लाहु जमीअ इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, जैसे मैंने कहा 148 नंबर की आयत, 140 पर 8 नंबर की आयत, सरसरी तौर पर इसके बारे में कुछ मालूमात हम करेंगे इंशाल्लाह तबारक व ताला, फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। तर्जमा इस आयत का यह है, हर शख्स एक ना एक तरफ मुतवज्जा हो रहा है, हर शख्स एक ना एक तरफ मुतवज्जा हो रहा है, तुम नेकियों की तरफ दौड़ो, जहां कहीं भी तुम होगे अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें ले आएगा। अल्लाह तबारक व ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। यह आज पारा नंबर दो की एक आयत करीमा है, आयत नंबर 140 पर 8 है, 148 आयत का नंबर है। मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, इस आयत के अंदर क्या बताया गया है, इस आयत के अंदर किबले के बाद ही तकरीबन ये आयत पेश की गई है, तहवील किबला और इस उम्मत की फजीलत के बाद इस आयत को पेश किया गया है। इस आयत के अंदर ये बताया गया है, हर मजहब वालों ने अपना पसंदीदा किबला और मरकज बना रखा है,
इस दुनिया में हर मजहब वालों का एक सेंटर है, एक मरकज है, सुभान अल्लाह। यहूदियों का एक सेंटर है, ईसाइयों का एक सेंटर है, उसी तरीके से मुसलमानों ने भी अपना क़िबला बना रखा है, सुभान अल्लाह। एक माना तो आयत का ये है, देखिए हर शख्स एक ना एक तरफ मुतवज्जा हो रहा है। एक माना इस आयत का ये भी बताया गया है, उलमा ने बयान किया है, हर एक मजहब ने अपना एक खास तरीका बना लिया है, हर ग्रुप का एक तरीका है, हर जमात का एक तरीका है, और वो पूरी मेहनत पूरी दावत उनकी उस तरीके की तरफ लगी हुई है, और वो उसी को हक समझकर जो है आगे बढ़ रहे हैं। कुरान की तो वलिकुल्लिम विजहतुन हुआ मुवल्लीहा फस्तबिकुल खैरात, फस्तबिकुल खैरात। हर आदमी का एक खास मनहज है। अल्लाह तबारक व तआला की ये शान है कि अल्लाह अगर चाहता सबको हटाकर एक तरीके पे कर देता, सबको मिटाकर एक तरीके पे कर देता, मगर अल्लाह तबारक व तआला के उसूल के खिलाफ है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको ऐसे नहीं किया, अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों को छोड़ा है कि तुम जो है जो चाहे करो, लेकिन एक बात है, एक बात है, अल्लाह तबारक व तआला ने लोगों को उनकी इस पर छोड़ा है, उनकी उनकी हाल पर छोड़ दिया है, उनके अख्तियार पर छोड़ दिया है, मगर अल्लाह तआला ने हुक्म हमें यह दिया है फस्तबिकुल खैरात। ये जो लफ्ज है कुरान का, ये बड़ा अहम लफ्ज है, फस्तबिकुल खैरात। तुम क्या करो, नेकियों की तरफ दौड़ो। लोग किधर किधर दौड़ रहे हैं, कौन सी चीज को अपना रहे हैं, किसको जो है अपना मावा और मलजा और मम्बा समझ के जिंदगी गुजार रहे हैं, छोड़ दो, मत देखो, मत देखो। तुम क्या करो, नेकियों की तरफ दौड़ लगाओ, फस्तबिकुल खैरात। नेकियां क्या हैं, सवाल ये उठता है, नेकी क्या है? अल्लाह ने जिस चीज की तरफ लपकने की, दौड़ने की, अल्लाह ने दौड़ने का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, वो क्या है? वही इलाही और इत्तिबाए रसूल, यही तो नेकी है। वही इलाही और इत्तिबाए रसूल, अल्लाह की वही और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा, यही तो नेकी है। इसकी तरफ हमें दौड़ने का हुक्म दिया गया है, और दूसरे लोग किधर जा रहे हैं, उनकी तादाद कितनी है, उससे हमें मना किया गया है। बड़ा अहम पैगाम अल्लाह तबारक तआला ने क़िबले के अहकामात को बयान करते हुए 140 पर 8वें नंबर की आयत में अल्लाह पाक ने हमें यह पैगाम अता किया है। इसके बाद मेरे भाइयों, बड़ी अहम चीज़ है 150 पर 3वें नंबर की आयत। मैंने सरसरी तौर पर जो खुलासा मैंने पहले शुरू दरस में कहा, उसमें मैंने इस आयत को पेश किया है, या अय्युहल्लज़ीना मुनस्तईनू बिस्सब्र वस्सला इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। ऐ ईमान वालों, सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद चाहो, सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद चाहो। इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों के साथ है। बड़ी अहमियत सब्र की है, बड़ी अहमियत नमाज की है। सब्र और नमाज परेशानी में मुसलमानों के ये दो हथियार हैं, सब्र और नमाज। परेशानी में, तंगी में, याद रखिएगा, इंसान की दो ही हालतें होती हैं। अहसनुल बयान में हाफिज सलाहुद्दीन साहब ने इसको इस अंदाज में पेश किया है, इंसान की दो ही हालतें होती हैं, या तो वह आराम से रहेगा, राहत से रहेगा, नियमतों में, आराइश में रहेगा, या तो वह तकलीफ में और परेशानी में रहेगा। या तो आराम है या तो तकलीफ है, और इन दोनों हालतों में मोमिन का मामला अजीब है। अल्लाह ने उसे आराम से रखा है तो वह शुक्रगुजार जिंदगी गुजारता है। अल्लाह तबारक व तआला ने अगर उसे परेशानी दी है, अल्लाह ने अगर उसे तकलीफ दिया है, अल्लाह ने अगर उसे आजमाइश दी है, तो फिर मोमिन सब्र की जिंदगी गुजारता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह लफ्ज फरमाया, अजबन लिअम्रिल मोमिन, मोमिन का मामला अजीब है। दुनिया में कौन क्या करता है, तकलीफ में चीख मारता है, कौन क्या करता है, वो जरूरी नहीं है। अगर हम मोमिन हैं, अगर हम मोमिन हैं, तो ये दो हालतें हमारी जिंदगी में होनी चाहिए। एक हालत, अल्लाह ने हमें मालदार बनाया है, अल्लाह ने हमें सेहत अता की है, अल्लाह ने हमें खुशहाल रखा है, हमारे औलाद को हमारी आंखों की ठंडक अल्लाह ने बनाया है, तो अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए, अल्लाह का शुक्रिया अदा कीजिए। और शुक्रिया करने का अंदाज मैं तुम्हें बताता हूं, शुक्रिया सिर्फ जबान से जजाकल्ला बोल देना, जबान से शुक्रन लकुम बोल देना, यह शुक्रिया हकीकी शुक्रिया नहीं है। हकीकी शुक्रिया यह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो अहकामात बताए हैं, जिंदगी को उन अहकामात के मुताबिक ढाल दीजिए, जिंदगी को ढाल दीजिए। देखिए कुरान मजीद की जो आयत करीमा है, अल्लाह अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम, अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माँ के पेट से जब निकाला, क्या लफ्ज है, तो माँ की पेटों से अल्लाह ने जब तुम्हें निकाला, अल्लाह अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तालमूना शैया, तुम कुछ भी नहीं जानते थे, कोई माँ के पेट से पढ़ के नहीं आया, ला तालमूना शैया वजअल लकुम अस्समअ वल अबसार वल अफीदा, अल्लाह ने तुम्हें कान दिए, सुनने की ताकत दी, अल्लाह ने तुम्हें देखने की ताकत दी, अल्लाह ने तुम्हें समझने का दिमाग दिया, इतना बेहतरीन दिमाग दिया कि तुम क्या क्या बना देते हो, सुभान अल्लाह,
सुभान अल्लाह, अल्लाह ने समा दी, बसर दी, अफ़ीदा, अल्लाह ने तीन लफ्जों का जिक्र किया। अल्लाह अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैया व जअल लकुम अस-समअ वल अबसार वल अफ़ीदा। ये तीनों आज़ा जो बहुत अहम आज़ा हैं इंसान के बदन में, क्या क्यों अल्लाह ने दिया? लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। कान से शुक्रिया अदा होता है, आंख से अल्लाह का शुक्रिया अदा होता है, दिल से अल्लाह का शुक्रिया अदा होता है। कैसे अल्लाह का शुक्रिया इन आज़ा से अदा होगा? कान को इस्तेमाल में लगाओ उन चीज़ों के, जिन चीज़ों को अल्लाह चाहता है, जो अल्लाह की रजामंदी है, अल्लाह तबारक व ताला जिससे मोहब्बत करता है। यह हकीकी शुक्रिया है, यह हकीकी शुक्रिया है। जबान से कहना बड़ा आसान है मेरे भाई, आमलन अल्लाह का शुक्रिया अदा करना है पहली हालत में। दूसरी हालत, वह हालत है तकलीफ़ की, वो हालत है परेशानी की, वो हालत है रंज गम की, वो हालत है बीमारी की, वो हालत है आफात की, वो हालत है वबाओं की। इन हालात में क्या किया जाए? इन हालात में सब्र से काम किया जाए, इन हालात में सब्र से काम किया जाए। सुभान अल्लाह, जब भी इंसान को परेशानी आती है, अहले इल्म हजरात ने परेशानी की हालत में चार चीजें एक इंसान से होती हैं, अहले इल्म ने इसे चारों चीजों को पेश किया है। सबसे पहली चीज अहले इल्म कहते हैं तसख्त, सखीता से तसख्त, कि आदमी नाराज हो जाता, मुझे क्यों आई परेशानी, मैंने किसका क्या बिगाड़ा था, सारी चीजें मुझे ही आ रही हैं, मैंने क्या। ये बिल्कुल बिल्कुल तौहीद वाले हो या कोई भी हो, बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई ये जब तक तौहीद वाला नहीं था, जब तौहीद वाला हुआ परेशानियां आने लगी, देखे रास्ता चेंज करे परेशानियां कैसे आ रही। नाराज हो जाता आदमी, जबान से उल्टा पुल्टा बोलने लगता है। ये पहली हालत है परेशानी में, आम इंसान की मैं बात कर रहा हूं। दूसरी हालत है यस्बिर, सबर करता है मोमिन, अभी मोमिन हो गया, ये परेशानी आई है ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने अब तक आसानी भी दी थी, आज तक कारोबार चल रहे थे, आज नहीं चल रहे, इंशाल्लाह आइंदा चलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, 50 साल तक कोई बीमारी नहीं थी, 50 साल के बाद अल्लाह ने मुझे बीमारी दी है, सब्र करे। तीसरी हालत है सुभान अल्लाह यरदा, राजी हो जाए, राजी हो जाए, ठीक है परेशानी अल्लाह की तरफ से आ रही है, राजी हो जाए। सहाबा इकराम को इसीलिए रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन कहा जाता है, कि दीन के रास्ते में अल्लाह के खातिर जो परेशानियां आई वो उस पर राजी हो गए, सब्र नहीं, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ुआन, अल्लाह से, अल्लाह इनसे राजी हो गया, ये अल्लाह से राजी हो गए, ये अल्लाह राजी हो गया, समझ में आता भाई, ये अल्लाह से राजी हो गए, क्या मतलब है? मतलब यही है इसका कि अल्लाह के रास्ते में जितनी भी परेशानी आएगी, जब हमने उसको खालिक माना है, मालिक माना है, एक माना है, उस रास्ते में आने वाली हर परेशानी को सुभान अल्लाह हम अपनाएंगे। और चौथी हालत है, ये बहुत बड़ी हालत है परेशानी में, यशकुर, परेशानी में अल्लाह का शुक्रिया अदा करें, अल्लाहु अकबर, परेशानी में अल्लाह का शुक्रिया अदा करें। और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें यही सिखाया है, कहा हालात अगर अच्छे हों तो ये दुआ पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहि बिनिअमतिही ततिम्मुस्सालिहात, अगर काम नहीं हो रहा, हालात खराब हो रहे, तो ये दुआ पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह तेरा शुक्र है, हर हाल में तेरा शुक्र है। मैं जानता हूं मस्जिद नबवी में शेख अल्बानी रहमहुल्लाह दर्स दे रहे थे, और दर्स में बड़े बड़े उलमाए किराम मौजूद थे, उनके एक बेटे अब्दुल मुसव्विर ने वालिद से इजाजत मांगी, कहा ताखीर हो रही है मैं घर जाता हूं, निकल गए। कुछ देर में लोगों ने आकर कहा शेख आपके जो फर्जंद अभी गए थे उनकी कार का हादिसा हो गया है, एक्सीडेंट हो गया है, उनकी कार गढ़े में गिर गई है, खाई में गिर गई है। शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने माइक में ही दर्ज देते देते कहा अल्हम्दुलिल्लाह, ये मौका नहीं था अल्हम्दुलिल्लाह कहने का, बेटे का हादिसा हो जाए तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और बहुत सारी दुआएं पढ़ी जाती हैं। शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, दर्स में जो लोग मौजूद थे अल्हम्दुलिल्लाह उनमें से कुछ हमारे असातिज़ा भी हैं, उन्होंने सवाल किया जाकर, शेख क्या आपसे जबान जो होती है सबकत लिसानी, ऐसा मिस्टेक हो गया है आपसे कि आपने इन्ना लिल्लाह की जगह पर बाई मिस्टेक आपने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया है? तो शेख ने कहा एक और बात काबिले गौर है, शेख दर्स रोके भी नहीं, शेख दर्स जारी रखे, मुकम्मल किया आपने, मुकम्मल किया दर्स को, फिर आप गए हॉस्पिटल गए, जब शागिर्दों ने सवाल किया क्या सबकत लिसानी हो गई है, जबान की चूक हो गई है, बाई मिस्टेक आपने इन्ना लिल्लाह की जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया, तो कहा नहीं,
अल्लाह ने मुझे काफ़ी औलाद अता की है। तकरीबन 5 बच्चों के करीब थे उस वक्त में। अल्लाह ने एक बच्चे के साथ ये हादिसा पेश आया है, बाकी बच्चों को अल्लाह ने महफूज रखा है, तो मैं उस पर अल्लाह का शुक्र गुजार हूँ। परेशानी में सोचने का एक अंदाज ये भी है, परेशानी में कि अल्लाह का शुक्रिया अदा करें, अल्लाह का शुक्रिया अदा करें, ये दो चीज़ें हैं। और एक बात हमारे लिए बड़ी अहम है इसमें, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि जब भी आदमी को परेशानी आए सब्र के साथ चले, और सब्र के साथ साथ जो कहा है नमाज की पाबंदी करें। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा जा रहे हैं, सफर में जा रहे हैं, किसी ने आकर उनसे कहा तुम्हारे भाई का इंतकाल हो गया है। किनारे गए, दरख्त के नीचे अपनी सवारी को खड़ा किया, 2 रकत नमाज पढ़ा और कुरान की इस आयत को पढ़ा। अल्लाह ने कुरान में कहा है इस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, अल्लाह की मदद हासिल करो सब्र के जरिए और नमाज के जरिए। सुभान अल्लाह, नमाज में वो ताकत है मेरे भाई, परेशानी के वक्त में आदमी को नमाज पढ़ने की जरूरत है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में हदीस आती है, उनकी बीवी पे जब हाथ डालने के लिए बादशाह उठा रहा था हाथ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमाज में खड़े हो गए थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमाज में खड़े हो गए थे, अल्लाह तबारक व ताला से मुनाजात कर रहे थे, अल्लाह से सरगोशी कर रहे थे। परेशानी जब हद दर्जे हो जाए आदमी नमाज में खड़ा हो जाए, आदमी नमाज में खड़ा हो जाए, ये बात भी हमें इससे मालूम होती है। सब्र और इससे जुड़ी हुई बहुत सारी बातें हैं जो शायद ये मौका नहीं है, मैं सिर्फ एक बात आप भाइयों के सामने जो बड़ी अच्छी बात है वो कहकर बात मैं इंशाल्लाह आगे लेकर जाना मुनासिब समझता हूँ। बात है हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के ताल्लुक से। ये बात आगे चलते चलते किस तरीके की परेशानियां आती हैं, वला तकूलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़कून, शहीदों के बारे में ये आयत है। आइंदा इंशाअल्लाह ताला आयत आने वाली है 14वें पारे में, वहां मैं इसकी शरह कहूंगा। वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जुअ वनक्स मिनल अमवाली वल अनफुस वस्समरात वबशिरिस साबिरीन, और हम किसी ना किसी तरह तुम्हारी आजमाइश करते रहेंगे। अल्लाह कहता है कभी दुश्मन के डर से, कभी भूख प्यास से, कभी मालो जान से, कभी फलों की कमी से, और उन पर सबर करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशखबरी सुना दीजिए। हदीस बड़ी अच्छी हदीस है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर गए। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए जब अबू सलमा का इंतकाल हो गया था। अबू सलमा का इंतकाल हो गया था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से ये दुआ पढ़ने के लिए कहा। सुभान अल्लाह, दुआ क्या थी? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये दुआ पढ़ो। और ये भी साथ में पढ़ो अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबती वखलुफली खैरम मिनहा। सुभान अल्लाह, वखलुफली खैरम मिनहा, तर्जमा इसका यह है इस दुआ का कि अल्लाहुम्मा अजिरनी फी मुसीबती, अल्लाह तबारक व ताला इस मुसीबत में, इस मुसीबत में तू मुझे अजर अता फरमा। वखलुफली खैरम मिनहा, अल्लाह इससे बेहतर जानशीन तू अता फरमा, जो चीज़ खो गई है उससे बेहतर चीज तू अता फरमा। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा अबू सलमा से बेहतर कौन हो सकते हैं। सुबहान अल्लाह, इद्दत के जब अय्याम गुजर गए, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिश्ता पेश किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बेसहारा मजबूर औरत पर अल्लाह के नबी ने रिश्ता पेश किया। उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की जो बातें हैं वो बड़ी बेहतरीन। हजरत उम्मे सलमा ने कहा मैं गैरत वाली औरत हूँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मेरी एक बेटी भी है, इसलिए मैं आपसे निकाह नहीं कर सकती। नबी करीम सल्लम ने फरमाया मुझसे निकाह करो, अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारी गैरत को कम करेगा। गैरत अगर कोई बोल दिया तो आदमी को बुरा लगता है, हसास तबीयत, बहुत ज्यादा हसास तबीयत। सुबहान अल्लाह, और फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया तुमसे निकाह करने के बाद तुम्हारी बेटी मेरी बेटी है, तुम्हारी बेटी मेरी बेटी। कितना बड़ा लफ्ज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, किसी ऐसी औरत से कोई निकाह करे जिसको औलाद हो, इस सुन्नत पर अमल करें। वो आयतें पढ़ के गुजर जाना नहीं है, इस सुन्नत पर अमल करें कि उस औरत की बच्ची को अपनी बच्ची तसव्वुर करें, अपनी बेटी तसव्वुर करें। सुबहान अल्लाह, लोग कहते हैं कि हमें लड़की चाहिए बच्चा नहीं चाहिए, ऐसा नहीं होगा मेरे भाई, ऐसा नहीं होगा। सब्र करने से, एक और सब्र के ताल्लुक से बड़ी आयत करीमा है। आज के हालात
जो हम पर गुजर रहे हैं, बिलखुसूस हम मुसलमान भाइयों पर गुजर रहे हैं, उसका इलाज भी सब्र को ही बताया गया है। लतुबलउन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्न मिनल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीन अशरकु अदन कसीरा व इन तस्बिरु व तत्तकु फइन्न व इन तस्बिरु व तत्तकु फइन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। तुम्हारे मालों में, तुम्हारे जानों में तुम्हें आजमाया जाएगा, लोग तुम्हें मारेंगे, जान से मारेंगे, तुम्हारा माल तुमसे छीन लेंगे और तुम्हारे बारे में, तुम्हारे दीन के बारे में बुरा भला कहेंगे। तुम सुनोगे, बोले तस्मउन्न मिनल्लज़ीन उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीन अशरकु अज़न कसीरा। नबी के खिलाफ, दीन के खिलाफ इतनी बातें लोग कहेंगे कि तुम्हें तकलीफ होगी। इन हालात में क्या करना है, इन हालात में क्या करना है? कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, अगर तुम सब्र से काम करो और अपने आप को दुरुस्त कर लो, तकवे की जिंदगी इख्तियार कर लो, ये बड़े हिम्मत के काम हैं, इससे तुम्हें कामयाबी मिलेगी और आइंदा तुम जीत जाओगे। अल्लाहु अकबर। दौरे हाजिर का भी इलाज अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बताया गया है। इसके बाद जैसे मैंने सरसरी तौर पर कहा, रमजान के रोजों के ताल्लुक से एक आयत करीमा है, चूंकि हम काफी बयानात रमजान के ताल्लुक से सुनते हैं, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूंगा। इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह उन आयतों को पेश करते हुए मियां बीवी के रिश्ते को बड़े अच्छे अंदाज में एक आयत में पेश किया गया है। आइंदा भी इंशाल्लाह तबारक व ताला मियां बीवी के ताल्लुक से वो बातें आ रही, मैं इंशाल्लाह उसको आइंदा के लिए रखता हूँ। फिर उसके बाद हज के बारे में आयतें आई हैं, हज के अहकाम के बारे में आयतें आई हैं, सुबहान अल्लाह। इंशाल्लाह तबारक व ताला आइंदा भी हज के बारे में अहकाम आने वाली हैं, उस वक्त मैं इंशाल्लाह तबारक व ताला हज की आयतों को मैं इंशाल्लाह तुम्हारे सामने पेश करूंगा। जैसे मैंने एक लफ्ज कहा तुम्हारे सामने, हमारी माली ताउन के सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है, सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है जिनके ऊपर हम हमारा माल खर्च करें, बड़ा अहम मसला है। सूरतुल बकरा है, मैं एक बार ये आयत तुम्हारे सामने पढ़कर इसका तर्जमा बयान करके ये गुजारिश करूंगा कहां कहां खर्च करते हैं। सबसे पहले अल्लाह ने किसके ऊपर खर्च करने का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है, जरा वो तरतीब जरा आप देख लीजिए। यस अलूनका मादा युनफिकून, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे सवाल कर रहे हैं कि क्या खर्च करें। आप उनसे कह दीजिए, मानफक्तुम मिन खैर, जो भी माल तुम खर्च करोगे, जो भी भलाई तुम खर्च करोगे, सबसे पहले माँ बाप उसके हकदार हैं, वालिदैन उसके हकदार हैं, अंत व मालुका ली अभी का, तू और तेरा माल तेरे बाप की प्रॉपर्टी है। नबी ने यही कहा था, तू और तेरा माल तेरे वालिद की प्रॉपर्टी है। सुबहान अल्लाह, इतना कहने के बावजूद इतना बच्चों का जिक्र नहीं है, बच्चे बाद में आते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस बयान फरमाई, मेरे बच्चे मेरे पैर में बिलक रहे थे, मेरे माँ बाप सो गए थे, मैं बकरियां चराने के लिए गया था, दूध का प्याला लेकर मैं रात भर खड़ा हुआ था। अय अल्लाह, ये काम अगर तुझे पसंद है तो ये जो गार पर जो चट्टान आई हुई है इसे तू हटा दे। जी बच्चों, पहले माँ बाप, फलील वालिदैन, क्या हम हक अदा कर रहे हैं माँ बाप का? माँ बाप के साथ हमारा सुलूक क्या है? अगर सुलूक हमारा सही है तो फिर ओल्ड एज होम क्यों खोले गए हैं? क्यों लोग ले जाकर के अपने माँ बाप को यूज एंड थ्रो की तरह फेंक दे रहे हैं? जैसे ही माँ बाप बड़े हो जाएं, बीमारियों का शिकार हो जाएं, बच्चों के पास वक्त नहीं है माँ बाप को बात करने के लिए, मोबाइल फोन के लिए वक्त है, बीवी के लिए है, बच्चे के लिए है, फ्रेंड्स के लिए है, सारी दुनिया से चैट करने के लिए है, चैटिंग करने के लिए, व्हाट्सअप करने के लिए, पता नहीं फेसबुक कितने बुक्स हैं दुनिया के अंदर, मुझे नहीं मालूम, सब में वक्त है। महीने गुजर जाते हैं, माँ से बात करने के लिए इसके पास 5 मिनट नहीं है, उनके ऊपर खर्च करने के लिए इसके पास पैसे नहीं है। एक एक फोन हजारों रुपए का आदमी खरीदता है, कपड़े हजारों रुपए के खरीदता है, बच्चों पे हजारों लाखों रुपए की फीस बनता है, मगर जब बात माँ बाप की आती है इसका हाथ तंग हो जाता है, तंग हो जाता है। माँ बाप को देने की जब बारी आती है, जबकि कुरान में अल्लाह ने कहा है पारा नंबर 2 के अंदर, पहले जो नंबर पर आते हैं वो माँ बाप हैं, दूसरे नंबर पर आते हैं रिश्तेदार। सारी दुनिया में सखी बने बैठे हो, बहुत देते हो, मगर सगा भाई परेशान है और पूछने वाले नहीं है, सगी बहन परेशानी है पूछने वाले नहीं है। सेकंड नंबर पर कुरान कहता है वल्लकरबीन, रिश्तेदार। तरतीब यह है हमारी माली ताउन के सबसे ज्यादा मुस्ताहिक। तीसरे नंबर पर कुरान ने कहा है वल्यतामा, यतीम, ढूंढो यतीमों को, तलाश करो जिनके बाप मर गए हैं। यतीमों के ताल्लुक से एक बात मैं कहना जरूरी समझता हूं, यतीम को मुआशरे की जिम्मेदारी है ये महसूस ना हो कि उसका बाप मर गया है, उसे ऐसा देख लो यतीम को। वल मसाकीन, मिस्कीन,
कमाते हैं मगर कमाई पूरी नहीं होती, मिस्कीन उसी को कहते हैं, अखराजात पूरे नहीं होते, सुभान अल्लाह, उनकी मदद करो। इब्नु सबील मुसाफिरीन की मदद करो, बड़ी बेहतरीन सी आयत करीमा है मेरे भाई, इस पे हमें अमल करने की जरूरत है। इसके बाद कई सवालात हैं आज आज के पारे के अंदर। एक सवाल अभी खर्च के बारे में है, एक सवाल अशुरे हराम के बारे में, हुरमत वाले महीनों के बारे में है, आइंदा भी आएगा उसके, इसके लिए मैं आइंदा कहूंगा। एक सवाल शराब के बारे में है आज पारा नंबर दो में, कि शराब में बेहतरी भी है, नफा भी है, नुकसान भी है, आइंदा शराब का तस्किर आने वाला है, इसलिए मैं आइंदा कहूंगा। जैसे मैंने कहा किससे निकाह करना है, किससे निकाह नहीं करना है, आइंदा ये भी बातें आने वाली हैं, इसलिए मैं आइंदा ये बात आपके सामने करूंगा। इसी तरीके से हैज का मसला सुभान अल्लाह बयान किया गया है, हैज का मसला मैं आयत कह देता हूं, इसलिए कि सबके सामने 220 पर दो नंबर की आयत है, अगर किसी को देखना है इस आयत में इस मसले को देख लीजिए। इसी तरीके से ईला का मसला है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईला किया था, ये सूरह अहज़ाब में भी ईला का जिक्र आने वाला है, अल्लाह ने अगर बाकी रखा इंशाल्लाह मौका दिया तो मैं वहां इसको बयान करूंगा। एक अहम मसला है तलाक कितनी होती है, और उसी तरीके से तलाक की इद्दत क्या होती है, खुला की इद्दत क्या होती है, तलाक के बाद अगर कोई औरत अपने शौहर से दोबारा रुजू करना चाहती है तो उसका हुक्म क्या है, सुबहान अल्लाह, दूत की इद्दत और मुद्दत क्या है, मुतवफ्फा अनहा ज़ौजहा, किसी का शौहर मर गया है उसकी इद्दत क्या है। इस पे दो बातें करकर आज के पारे को इंशाल्लाह तबारक व ताला हम पाए तकमील करेंगे, इंशाल्लाह आज के पारे को हम खत्म करेंगे। एक बात जहन में रख लीजिए मेरे भाई, तलाक बड़ा अहम मसला है हमारे मसलक का, हमारे मजहब के अंदर, और एक फितरी चीज है। ये जरूरी नहीं है कि दो आदमी मिलकर नहीं जी पा रहे हों, जबरदस्ती घसीटें, जबरदस्ती घसीटें, एक हद होती है, एक हद होती है, वहां तक आदमी सब्र कर सकता है। जब लगे कि कुरान मजीद ने यही कहा है, कुरान मजीद का जो लफ्ज है सुबहान अल्लाह, फइन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदूद अल्लाह, आपस में मिलकर हमेशा लड़ रहे हैं, एक दूसरे को बुरा भला, एक दूसरे की गीबतें, एक दूसरे का जीना हराम कर दिए हैं, इसको देखे तो उसको जान से मारने का मन करता है, उसको ये जिंदगी हो गई है, अगर हम अपनी जबान से कहें तो जिंदगी जहन्नम बन गई है, तो ऐसी सूरत में हमें हमारी शरीयत ने यह परमिशन दी है, ठीक है, पूरी कोशिशों के बावजूद, मेरे लफ्ज पर गौर करें, पूरी कोशिशों के बावजूद, सारे जोड़ के बावजूद, जोड़ने के बावजूद भी मसला हल नहीं हो रहा है, तो हुक्म यह दिया गया है, ठीक है तुम तलाक को जा सकते हो, तलाक की इजाजत है तुम्हें। क्या था सबसे पहले यह इजाजत से पहले, मैं आपको इससे पहले तलाक का क्या हुक्म था मैं वो बताना चाहूंगा, इसलिए कि जब यह हुक्म नाजिल हुआ उससे पहले का हुक्म जब तक हमें नहीं मालूम होगा उस वक्त तक हम इसे समझ नहीं पाएंगे, परेशानी यहीं से शुरू होती है, हम इसको हरगिज नहीं समझ पाएंगे। पहले क्या होता था, आदमी तलाक देता फिर रुजू कर लेता, तलाक देता फिर रुजू कर लेता, तलाक दिया फिर कोई हद नहीं थी तलाक की, इसलिए ना पूरी तरीके से उस औरत को छोड़ता कि बेचारी वो अपने हिसाब से अपनी जिंदगी गुजार ले इस्लाम शरीयत मोहम्मदिया के आने से पहले, और ना पूरी तरीके से उसके साथ अच्छा सलूक करता। मैं तलाक के बारे में, मेरे जहन से बात उतर जाएगी, इसलिए एक लफ्ज अल्लाह ने जो कहा है, जब तलाक होगा मारूफ के साथ होना चाहिए, तसरीह के साथ होना चाहिए, एहसान के साथ होना चाहिए, उसका मैं उर्दू तर्जमा करता हूं, अच्छी तरीके से रोकना या उम्दगी के साथ छोड़ देना, यानी जब आपस में दोनों जुदा होते हैं तो लड़के झगड़ के, उसकी सूरत इन्हें नहीं देख रहा, इसकी सूरत उन्हें, ऐसा नहीं, ठीक है हमसे नहीं हो रहा है, खुशी खुशी एक दूसरे खानदान के अच्छे ताल्लुकात के साथ। लोग अजीब तमाशा करते हैं कभी कभी, जो है लड़का अच्छा भला रहता है मगर उनको नहीं रहना है उस लड़के के साथ, उस पर इल्जाम भी डाल देते हैं, और इल्जामात की एक लंबी फहरिस्त है, अलग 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 अलग, और बाकायदा लड़की वाले धमकी भी देते हैं अगर उनको नहीं रहना है, कौन सा इल्जाम डालूंगा मालूम है, डाउरी का इल्जाम सबसे बड़ा इल्जाम है, ये भी डाल, अजीब अजीब लोग हैं। कुरान ये कहते हैं नहीं ऐसा मत करो, मिलके जियो, खुशी से जियो, अगर नहीं जीने हो रहा है तो कुरान का लफ्ज देखो, और तसरी हम भी एहसान, अलग भी हो रहे हो तो अच्छे से हो, अच्छे अंदाज में अलग हो, तरीका क्या है, कुरानी मजीद ने क्या बताया है। पहले यह होता था, ला तेदाद ला महदूद तलाकें हुआ करती थी, शरीयत ने उसे हद किया, हद लगाई, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, सोचने समझने के लिए तीन काफी है, आदमी को समझने के लिए 3 महीने ज्यादा होते हैं, 3 हैज जिसको कुरान ने कहा है करो के लफ्ज से, थलाता तो करो, सुबहान अल्लाह, ये काफी है। आदमी तलाक दिया, समझने के लिए सोचने के लिए 3 महीने का वक्त बहुत ज्यादा है, गुस्से में दे दिया, झगड़े में दे दिया, सुबहान अल्लाह। तो ये चीज इस्लाम ने आकर हद लगाई 3 पर, उससे पहले बहुत ज्यादा होते थे, द
देखो मैं आपके सामने देख कर पढ़ना चाहता हूँ, सुबहान अल्लाह। अत्तलाकु मर्रतानि फइमसाकुम बिमारूफ और तसरीहुम बिहसान। इसका जो इसके इसकी तफसीर में जो लफ्ज लिखा गया है, फतुल कदीर में जो लफ्ज लिखा गया है, वो लफ्ज यही है, पहले लामहदूद तलाकें होती थी, सुबहान अल्लाह, उसे शरीयत ने रोका। एक बात। दूसरी बात, कुरान का जो लफ्ज है, गौर से सुने, लफ्ज पर गौर करें। अत्तलाकु मर्रतान, तलाक दो मरतबा है, तलाक दो मरतबा है। कुरान का लफ्ज तलकतान नहीं है, समझ रहे हैं अभी इस लफ्ज को समझिएगा, तलकतान नहीं है, मर्रतान है, दो अलग अलग मरतबा, दो तलाक नहीं है, एक दो ऐसा नहीं है, दो अलग अलग टाइम, टाइम का जिक्र किया, मर्रत एक मरतबा, मैं सुबह में एक मरतबा मैंने जो है खाना खाया है, या सहरी में एक मरतबा खाया, इफ्तार में एक मरतबा मैंने खाया, सुबह में खाया, मरतबा, तीन महीने पहले एक मरतबा, 3 महीने के बाद, ये अलग अलग टाइमिंग बताई गई है, दो तलाक नहीं बताई गई है। ये दूसरी बात है हमें याद रखने की। तीसरी और अहम चीज तलाक के ताल्लुक से हमें जो याद रखना है, तलाक जो होती है तीन किस्म की तलाक है, एक है तलाक रजई और एक है तलाक बाइन और एक है तलाक बत्ता। तलाक रजई, आदमी ने तलाक दी तीन कुरू गुजरने से पहले पहले, 3 महीने मान लीजिए कुरू को हैज से ताबीर किया गया है, गुजरने से पहले पहले अगर दोनों मिलना चाहे तो मिल सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, किसी आलिम को पकड़ने की जरूरत नहीं, किसी से कुछ पूछने की जरूरत नहीं, रुजू कर लें इंशाल्लाह तबारक व ताला। अगर नहीं हुआ, 3 गुजर गए महीने तलाक के बाद, फिर वो तलाक बाइन हो जाएगी। महीने का जिक्र कुरान में नहीं है, कुरान में कुरू का जिक्र है, और कुरू का जो तर्जमा किया गया है, सुबहान अल्लाह, कुरू का माना जो है हैज से किया जाता है, इससे हैज और हमल दोनों मुराद हैं। मैं महीना ले रहा हूं इसलिए कि महीना हैज से मिलता जुलता है, समझाने के लिए, सुबहान अल्लाह। 3 महीने गुजर गए तो अब वो तलाक बाइन हो गई, अब मियां बीवी दोनों मिल नहीं सकते। बाइन अरबी का लफ्ज है, उर्दू में इसका माना होता है फर्क करने वाली, मियां बीवी के बीच में फर्क हो गई, सुबहान अल्लाह। अब अगर 1 साल बाद 2 साल जब भी इनको लगे, बच्चों की वजह से या किसी की भी वजह से, दोनों मिलना चाह रहे हैं, दोनों मिलना चाह रहे हैं, क्या करेंगे? एक नया निकाह पढ़ाएंगे, निकाह है जदीद, और इन दोनों को मिलाएंगे, इन दोनों को मिलाएंगे। तीसरी तलाक है तलाक बत्ता। तलाक बत्ता क्या है? एक इंसान, मसलन उसका नाम अब्दुल्ला है, मसलन मैं मिसाल दे रहा हूं, अब्दुल्ला, फारूक, कुछ भी हो सकता है, एक मुसलमान है, वो अपनी बीवी को तलाक दे रहा है, उसने तलाक दी 2011 में, मिसाल बोल रहा हूं मैं, फिर लोगों ने बैठ के, फिर उसने रुजू कर लिया, 3 महीने के अंदर जाके मिल गया, फिर ऐसे ही एक झगड़ा हुआ 2015 में, फिर उसने तलाक दी, फिर जाके उसने रुजू कर लिया, फिर उसने तलाक जो है फिर 2020 में उसने तलाक दे दी, अब ये तीसरी तलाक, तलाक दे रहा है, बीवी से रुजू कर ले रहा है, अब उसने तलाक दी, इतने साल उसको गैप मिला, इतना सोचने का, तो तलाक को अहम बताने के लिए, उसकी अहमियत के लिए शरीयत ने कहा नहीं, अब ये जोड़ा जो है आगे शायद बढ़ नहीं पाएगा, इसी तरीके से लड़ाई झगड़ा होता रहेगा, इसलिए जब तक ये औरत इसे छोड़े, दूसरे से निकाह कर उसके साथ जिंदगी गुजारे, फिर अगर वो कुछ छोड़ देता है अपनी मर्जी से, तो फिर दोबारा निकाह हो सकता है। ये हदबंदी तलाक बत्ता में रखी गई है, और ये इसलिए रखी गई है ताकि आदमी इसे मजाक में ना ले, आदमी इसके अंदर जो है खिलवाड़ ना करे, इसलिए कि हमारे भाई खिलवाड़ करते हैं, कुछ भी नहीं होता, देखो भेज डाल तू घर को, देखो तलाक दे डाल तू, सबसे बड़ा अहम नुकता हमारे मर्दों के पास यही है, क्या पुकारूं क्या? जी हाँ, ये मजाक नहीं है, ये मजाक नहीं है, जी हाँ, आप जैसे चाहे जमा से, जिद्द हो ना जिद्दन व हजल हो ना जिद्दन, मजाक में भी हो जाती है और सीरियस में भी हो जाती है, ये इसको मजाक न बनाए, इसलिए तीसरा तलाक बत्ता में ये हुक्म रखा गया है। मेरे भाइयों, जो दूसरी चीज है, अक्सर हमारे अंदर तलाक बत्ता कम होते हैं, बहुत कम वाकियात आते हैं, 100 में 1 भी नहीं आता ऐसा वाकया, तलाक बाइन बहुत होते हैं, कभी कभी तलाक रजई को भी बाइन बना लेते हैं, तलाक दे दिया आदमी ने गुस्से में, रात में लड़े 1 2 3 और पुकारता है तो जबान से एकदम धड़ाम 3 4 5 10 ही निकलते हैं, 1 2 तो निकलता नहीं, इसलिए कि रहता ही अक्सर 99% गुस्से में आदमी तलाक, बहुत कम लोग हैं जो सोच समझ के करते हैं, तो आदमी पुकार दिया, अब सुबह में परेशानी हो रही है, मिलना चाहते हैं, अब उलमा के पास जाते हैं तो लोग कहते हैं हमारे मसलक में ऐसा है, हमारे मेरे भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक चीज हुई है, मैं वो हदीस तफसीर इब्ने कसीर देखकर पढ़ना चाहता हूं तुम्हारे सामने। नबी के जमाने में क्या हुआ, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को तलाक दी है? खुद नबी ने तलाक, हाँ दी है, अल्लाह के रसूल
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हफ्सा को तलाक दी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा को तलाक दी, फिर आपने रुजू कर लिया, आपने रुजू कर लिया। आदमी तलाक दे एक वक्त में, अगर वो धड़ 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 पुकार भी दे, वो एक ही शुमार होती है, वो एक ही शुमार, वो कितनी भी बोल ले एक ही शुमार होती है। इसलिए कि कुरान ने मर्तबा का जिक्र किया है, कुरान ने 1, 2, 3 ऐसा नहीं कहा है, अलग अलग टाइमिंग ये जिक्र किया गया है। सुबहान अल्लाह, अल्लाह के रसूल ने खुद, सहाबा इकराम ने अपनी जिंदगियों में तलाक के वाकियात पेश आए हैं, कैसे सहाबा ने तलाक दी है, सुबहान अल्लाह। हाँ, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने जरा ताकीदन कहा कि इसे मजाक में ना लिया जाए, इसलिए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने ताकीदन एक हुक्म दिया, मगर असलन शरीयत का जो हुक्म है वो यही है, असलन हुक्म यही है शरीयत का कि एक मर्तबा कितने भी पुकार ले वो एक ही शुमार होगी, वो एक ही शुमार होगी। एक हदीस मैं तुम्हारे सामने पढ़ना चाहूंगा, हदीस और तर्जमा भी पढ़ता हूं इंशाल्लाह तबारक व ताला। हदीस ये है कि औरत हजरत माकिल बिन यसार रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हदीस मौजूद है, हदीस देख के मैं पढ़ देता हूं। अन माकिल बिन यसार रजी अल्लाह अन, माकिल बिन यसार रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अन्नहु ज़व्वजा उख्तहु रजुलन मिनल मुस्लिमीन, उन्होंने अपनी बहन का निकाह एक मुसलमान से किया, अला आहदि रसूलिल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, फकानत इंदहु मकानत, जब तक दोनों मिलके रहे रहे मियां बीवी, थुम्मा तल्लकहा तत्लीकतन लम युराजिहा हत्ता इनकदत अल्इद्दा, कितनी प्यारी हदीस है। फिर उसके बाद उन्होंने तलाक पुकार दी, दोनों में तलाक हो गई, कितनी तलाक हो गई, इद्दत भी गुजर गई, ये है नुक्ते की बात, इद्दत भी वक्त भी हो गया, सुबहान अल्लाह। फिर उसके बाद दोनों एक दूसरे से मिलना चाहे, सुबहान अल्लाह, ये उनकी तरफ रागिब हुए, ये उनकी तरफ, ऐसे बहुत सारे वाकियात हैं। ثم خطبها مع الخطاب, फिर एक दूसरे को जो है मंगनी इशारे दिए कि हाँ हम मिलना चाहते हैं। فقال له, तो जब ये भाई को मालूम हुआ माकिल को, तो उनका ये लफ्ज देखिए, अकरमतुक بها وزوجتك, मैंने तुझे इज्जत दी, मैंने मेरी बहन का निकाह तुझसे किया, फतल्लक्ताहा, तूने मेरी बहन को तलाक दिया, वल्लाही ला तर्जिउ इलैक अबदा, कभी तुम्हारी दोबारा शादी नहीं करूंगा, कभी वो तुम्हारी तरफ लौटेगी नहीं। सुबहान अल्लाह, फालिम अल्लाह हाजतहु इलैहा व हाजतहा इला बालिहा, ये लफ्ज गौर कीजिएगा, क्यों नहीं समझते हैं लोग, क्यों नहीं समझते हैं लोग, अल्लाह को मालूम था मर्द की हाजत औरत को क्या है और औरत की हाजत मर्द को क्या है। अल्लाह अकबर, दोनों एक दूसरे को, मियां बीवी जो पहले थे अभी जुदा हो गए हैं, दोनों मिलना चाहते हैं, अल्लाह जानता है ये कितने मजबूर हैं। अल्लाह अकबर, फालिम अल्लाह हाजतहु इलैहा व हाजतहा इला बालिहा, अल्लाह ने कुरान में आयत उतारी ऐसे सभी लोगों के लिए, फअंजल अल्लाह, अल्लाह ने आयत उतारी, व इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, और जब तुम औरतों को तलाक दे देते हो, आयत तर्जमा दोनों पढ़ता हूं तुम्हारे सामने, व इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, और जब तुम औरतों को तलाक दे देते हो, सुबहान अल्लाह, और तलाक देने के बाद क्या होता है, व इज़ा तल्लक्तुमुन निसा फबलगना अजलहुन, और वो अपनी इद्दत पूरी कर लें, तो उन्हें उनके खाविंदों से निकाह करने से ना रोको, करेक्ट लफ्ज है, फला तअज़ुलूहुन नायन कहना अज़्वाजहुन, फिर दोबारा उनके खाविंदों से निकाह करने से ना रोको तलाक के बाद, जबकि वो आपस में दस्तूर के मुताबिक रजामंद हो। ये नसीहत उन्हें की जाती है जिन्हें तुम में से अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर यकीन हो, ईमान हो, उसमें तुम्हारी बेहतरीन सफाई और पाकीज़गी है, अल्लाह ताला जानता है और तुम नहीं जानते। क्या बात है, अल्लाह अकबर, क्या बात, कितने मसाइल, हजारों नहीं लाखों मसाइल हल हो जाएंगे ये आयत और इस हदीस को अगर मुसलमान गौर से समझ लें। पहले मैंने आयत पढ़ी है तो हाँ नंबर बोल देता हूँ, आयत नंबर 230 पर दो आयत का नंबर है, आयत नंबर 230 पर दो सूरतुल बकरा आयत का नंबर है। जो हदीस मैंने आप भाइयों के सामने पढ़ी है, सुबहान अल्लाह, सही बुखारी 4520 पर 9, सही अबू दाऊद 2080 पर 7, तिरमिजी 2980 पर 1, नसाई 11040 पर 1, इब्ने अभी हातिम 2250 पर 4, तबरी, इमाम तबरी ने भी अल्हम्दुलिल्लाह इस हदीस को बयान किया है। सुबहान अल्लाह, इमाम बुखारी ने, इतने मुहद्दिसीन ने इस हदीस को बयान किया है कि मियां बीवी जब नाजिल हुआ, आप सुन लीजिए हदीस पूरी नहीं हुई, माकिल बिन यसार जो भाई थे गुस्से में थे, जब ये आयत उतरी तो माकिल ने क्या कहा, बड़ा लफ्ज है, फलम्मा समिअहा माकिल, जब माकिल ने इस आयत को सुना, قال سمع لربي وطاعه, अल्लाह का हुक्म आने के बाद बस अल्लाह के हुक्म की इताअत है, سمع لربي, ثم دعاه فقال, फिर बुलाया खुद उन्होंने,
उजव्विजुका व उकर्रिमुका, मैं तुझको शादी भी करके दूंगा, तेरी इज्जत भी करूंगा, वकफ और वकफर तो आई यमीनी, और जो कसम मैंने खाई है उसका मैं कफारा अदा करूंगा। अल्लाह अकबर। मेरे भाई, तलाक के अहकामात, दूध के अहकामात, बहुत सारे अहकामात इस बारे में मौजूद हैं। अल्लाह से मैं दुआ गो हूँ, अल्लाह तबारक व ताला, यह खजाना है अहकामात का, यह पारा खजाना है अहकामात का, बहुत गौर करने की जरूरत है उम्मत को इस बारे पर, इन आयात पर, ताकि उम्मत के मसले हल हो सकें, उम्मत जो उलझी हुई है, मियां बीवी के जो झगड़े चल रहे हैं उसे हल कर सकें। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह तबारक व ताला हमें तदब्बुर कुरान की तौफीक अता फरमाए, कुरान तफहीम कुरान के अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। सिर्फ सरसरी तौर पर पढ़ना भी सवाब है अल्हम्दुलिल्लाह, मगर साथ साथ हमें ये किताब इबरत को समझने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह इस किताब का हमें हक अदा करने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।